तो हेलो दोस्तों, आज दोपहर में पूरा फिटफाट हो गए और पैसे को भी ले लिया और बसंती को लेकर चल देते हैं, क्योंकि आज मुझे मार्केट जमुआ जाना है और जमुआ भी 12 किलोमीटर दूर है और मैं चल देता हूँ हरे भरे मौसम को देखते हुए। और अभी 4 किलोमीटर दूर आया है और 8 किलोमीटर और जाना है। उसके बाद मैं पहुंच जाता हूँ जमुआ और आ जाता हूँ दुकान आने के बाद मैं बैठ जाता हूँ और बैठे बैठे याद आता है कि जब तक ये सामान देगा तब तक मैं आयरी को और छाते को लेकर आ जाता हूँ और मैं चल देता हूँ बसंती को लेकर। दुकान आने के बाद 2 छाते को लेता हूँ और एक आयरी को लेने के बाद फिर से आ जाता हूँ वही दुकान, सामान जो लिखा है वही लेने। उसके बाद सामान को लेकर चल देते हैं घर, क्योंकि मौसम खराब है, पानी आ सकता है। उसके बाद मैं रुककर 10 रुपए का अनानास लेते हैं और मैं चल देता हूँ घर अनानास को खाकर। रास्ते में जाते जाते बारिश आ जाती है और मैं थोड़ा थोड़ा भीग जाता हूँ। भीगते कुछ दूर आते तो देखते कि गन्ने की गाड़ी खड़ी है। उसके बाद मैं 20 रुपए का एक गिलास लेता हूँ और मजे से पीने लगते हैं। पीकर उसके बाद में घर चल देते हैं। फाइनली घर आ जाते हैं। तो आज की वीडियो यहीं फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक मैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बाय।